بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا وقال والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا حمد و ثنا عظمت و کبریائی
बड़ाई व बुज़ुर्गी अल्लाह रब्बुल आलमीन को सज़ावार है जो कायनात का खालिक व मालिक व मुदब्बिर है और जिसकी मशीयत व तौफीक से कायनात का सारा निज़ाम जारी व सारी है, जो अपने बंदों को ऐसे अय्याम से नवाजता है कि अगर वो उन अय्याम को सही मानों में इस्तेमाल कर लें तो अल्लाह के मुकर्रब बंदे बन जाएं, जो अपने बंदों को ऐसे आमाल की तलकीन करता है कि अगर वो उन आमाल से अपने आप को मुज़य्यन और आरास्ता कर लें तो गुनाहों से पाक साफ़ हो जाएं। बेशुमार सलात व सलाम नाजिल हूँ तमाम अंबियाए किराम बिलखसूस नबी आखरुल ज़मान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर कि आपने अपनी उम्मत को खैर के तमाम गोशों से आगाह किया और अपनी उम्मत को शर के तमाम रास्तों से वाकिफ़ कराया ताकि आपकी उम्मत खैर के तमाम कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले और शर के जो रास्ते हैं उनसे बचे और दूर रहे। फिर भी इंसान होने के नाते इंसान से ग़लतियाँ, खामियाँ, कोताहियाँ, ख़ताएँ होती रहती हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए भी तरीक़ा बता दिया कि अगर ग़लती हो गई तो उसका इलाज क्या है, कोताही हो गई तो उसका मदावा क्या है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपनी अहादीसे मुबारका में ये वाज़े कर दिया कि अगर इंसान गुनाहों के मोहलिक आग में जलता रहा है, गुनाहों के काम कर कर के अपने दिल को स्याह करता रहा है, गुनाहों के काम कर कर के अपने मन को भारी करता रहा है, गुनाहों के काम करके बेचैन और बेसुकून होता रहा है, तो फिर वो क्या तरीक़े हैं जिनके ज़रिए वो अपने आप को गुनाहों से पाक साफ़ कर ले, अपने दिल की स्याही को धो ले, उसके दिल पर जो जंग लग गया है, जो रैन पैदा हो गया है, उस रैन को वो कैसे ख़त्म करे। ज़ाहिर है कि उसका इलाज तौबा इस्तिग़फ़ार है। तौबा कहते हैं कि आदमी अपने आप को गुनाहों से बचा करके, गुनाहों पर नदामत और पशीमानी का इजहार करके, अल्लाह तबारक व ताला की इताअत व फरमा बरदारी का अहद कर ले, अल्लाह तबारक व ताला से वादा कर ले कि आइंदा गुनाहों से बचते रहेंगे। तौबा का मतलब ये है कि वो अपने गुनाहों पर पशीमान हो, आंसू बहाए, अपने गुनाहों पर नादिम हो और फिर तौबा के लिए इस्तिग़फ़ार का रास्ता इख्तियार करे। गोया तौबा असल है और तौबे तक पहुंचने के लिए इस्तिग़फ़ार का सहारा ले कि अल्लाह तबारक व तआला से बख्शिश तलब करे और ये बख्शिश फिर उसके तौबे की कबूलियत का ज़रिया बन जाएगी। रमज़ान मुबारक का ये बाबरकत महीना गुज़र रहा है। ये वो महीना है जिसमें हमारे दुश्मन को क़ैद कर दिया गया, हमारे लिए खैर की तरफ मुनादी करने वाला, पुकारने वाला पुकार रहा है, शर से रुकने के लिए हमें कह रहा है। अल्लाह ताला ने हमारे आमाल का अजर व सवाब बढ़ा दिया है, उसकी कोई हद ही नहीं है कि आदमी अपनी तरफ से पाबंदी कर ले कि 70। हमारे कई साथी ये कहते हैं अरे नेक काम करो 70 हो जाता है। 70 नहीं भाई, 700 और 700 से ज़्यादा। और फिर अल्लाह की रहमत को हम मुकय्यद नहीं कर सकते, हम अपने दिल को जितना खालिस कर सकते हों खालिस करें, अल्लाह की रहमत को हम मुकय्यद नहीं कर सकते कि साहब बस इतना ही मिलेगा, नहीं, वो अल्लाह के इल्म में है। हमारे खुलूस की गर्मी, हमारे खुलूस की शफाफियत, हमारे खुलूस की तकवियत हमारे अजर व सवाब को बढ़ाने का ज़रिया होगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये बाबरकत महीना इसीलिए दिया है कि इंसान जो अपने आप को गुनाहों में जलाता रहा है, अपने आप को गुनाहों से आलूदा करता रहा है, अपने आप को गुनाहों से लतपत करता रहा है, ये महीना इसलिए है कि उसे पाक साफ कर दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अत्ताइबु मिनज़्ज़म्ब कमल्ला ज़म्बा लहू, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा हो जाता है जैसे उसने कोई गुनाह किया ही नहीं है। लेकिन जाहिर है तौबे के कुछ शराइत हैं,
توبہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ندامت اور پشیمانی کا اظہار کرے، توبہ یہ کہ آدمی اس گناہ کو آئندہ کبھی نہیں کرے گا یا تمام گناہوں سے آدمی اجتناب کرے گا، اور یہ کہ آئندہ کے لیے جب گناہ نہیں کرے گا اس پر عزم مصمم ہو، مضبوط ارادہ ہو، اور یہ کہ اگر بندوں کے حق میں حق تلفی ہوئی ہے، کسی کا حق مار لیا ہے، کسی کو ستایا ہے، کسی کو گالی دی ہے، کسی کو برا بھلا کہا ہے، کسی کی غیبت کی ہے، تو اس سے مل کر کے اگر حقوق ہیں تو وہ ادا کر دے، حق مار لیا ہے، قرض لے لیا واپس نہیں کر رہا ہے، اور بھی کوئی شکل بند بنا گئی ہے تو وہ اس کے حق ادا کر دے، اور بقیہ ستایا ہے، گالی دیا ہے، غیبت کی ہے، تو اس سے معافی مانگ لے کہ بھائی میں نے آپ کے خلاف اس طرح کی بات کی تھی، آپ کے غائبانے میں ایسی بات کی تھی، مجھے اللہ کے واسطے معاف کر دیجیے، اور پھر اس پر وہ مضبوط ارادے کے ساتھ ڈٹ جائے، یہ توبہ ہے۔ یہ ایسا نہیں شام کو جام پیا صبح کو توبہ کر لی رند کے رند رہے ہاتھ سے جنت نہ گئی، ایسا نہیں کہ صاحب صبح کو توبہ کیا شام کو گناہ کیا، نہیں۔ ہاں اگر آدمی نے مضبوط ارادے سے توبہ کیا اور پھر بے شعوری میں وہ غلطی اس سے ہو گئی، پھر بے شعوری میں گناہ میں لت پت ہو گیا، پھر وہ توبہ کر لے، لیکن ایسا نہیں کہ صاحب توبہ کرتے رہو گناہ کرتے رہو، ایسا نہیں ہے۔ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ توبے کو اس نے کھلواڑ بنا لیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو لوگ توبہ کرتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں انتہائی مقبول ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو لم تذنبوا لجاء اللہ، اگر تم گناہ نہ کرو اور پھر اللہ سے توبہ نہ کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی مخلوق لے کر کے آئے گا جو توبہ کرے گی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کرے گی، اور فرمایا کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمام بنی آدم خطا کار ہیں، انسان ہونے کے ناطے ان سے غلطی ہوتی ہے، لیکن سب سے بہترین خطا کار وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کرتے ہیں۔ فرشتے کوئی گناہ نہیں کرتے، اس لیے ان کے ہاں ندامت نہیں ہے، جنات اور ابلیس گناہ کرتا ہے لیکن اس کے یہاں ندامت نہیں ہے، ابلیس اور اس کی ذریت گناہ کرتی ہے اور اس کے یہاں ندامت نہیں ہے، اور ابن آدم گناہ بھی کرتا ہے اور اس کے یہاں ندامت و پشیمانی بھی ہے۔ فرشتے گناہ کرتے ہی نہیں ہیں، ان کی فطرت میں گناہ ہے ہی نہیں، اور انسان اور جنات کی فطرت میں گناہ ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں پر نادم ہوتا ہے، پشیمان ہوتا ہے، اپنے رب کے سامنے عاجزی اور تضرع کرتا ہے، روتا اور گڑگڑاتا ہے، اور جن ابلیس اور اس کی ذریت یہ پشیمانی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب اس کو جنت سے بھگایا، آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو توبہ اور سجدہ نہ کرنے کے نتیجے میں جب اس کو بھگایا اور کہا نکل یہاں سے، تو ہونا تو تھا کہ وہ پشیمانی کا اظہار کرتا، لیکن اس نے پشیمانی کا اظہار نہیں کیا۔ کیا کہا؟ رب انظرنی الی یوم یبعثون، جب تو نے مجھے رادہ درگاہ کر دیا، مجھے اپنی رحمت سے دھتکار دیا، مجھے اپنے جنت سے بھگا دیا، تو اب تو مجھے ڈھیل دے دے، مہلت دے دے اس دن تک کے لیے جب تک کہ تو لوگوں کو اٹھائے گا۔ اللہ کے یہاں کیا کمی ہے؟ اس کی رحمت کو تم تاؤ دے رہے ہو؟ قال انک من المنظرین، جا تجھے ڈھیل مل گئی، جا جو کرنا ہے کر۔ تو اس نے کیا کہا؟ میں ان کے پاس آؤں گا، ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، میں ان کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر طرف سے آؤں گا اور ان کو گمراہ کروں گا، ان کو تیری توحید سے بھٹکاؤں گا، ان کو شرک میں مبتلا کروں گا، ان کو برے اعمال سنوار کر کے پیش کروں گا، اور یہ برے اعمال میں لت پت ہوتے چلے جائیں گے، اور ان میں سے اکثر و بیشتر کو تو شکر گزار نہیں پائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا جا، تو اور تیری ذریت اور جو لوگ تیری پیروی کریں گے سب کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ یہ اس وجہ سے ہوا
कि उसके यहाँ नदामत और पशीमानी नहीं थी। लेकिन आदम अलैहिस्सलातु तस्लीम को अल्लाह तबारक व तआला ने शजर ममनुआ से रोका और कतई तौर पर वो रुक रहे थे, लेकिन बेशऊरी में उनसे गलती हो गई, बेशऊरी में। वलम नजिद लहू अज़्मा, अल्लाह फरमाते हैं सूरह तौहा में, वलम नजिद लहू अज़्मा, हमने उनके यहाँ अज़्म नहीं पाया, यानी जान बूझ करके मनसूबा बंद तरीके से उन्होंने वो गुनाह नहीं किया, बस वो गलती सरजद हो गई। और हुई क्यों? वक़ासमहुमा बिल्लाह इन्नी लकमा लमिनन नासिहीन, उस इब्लीस मर्दूद ने आदम व हव्वा से कसम खाई अल्लाह की और ये कहा कि मैं ज़रूर भी ज़रूर तुम्हारा खैर खा हूँ। अब आदमी रूहानी सूरत बना करके आ जाए और अल्लाह के नाम की कसम खाए तो लाजमी बात है कि आदमी धोखे में मुब्तला हो जाएगा, और ख़ास तौर से वो जो दीन पसंद लोग हैं, जब अल्लाह का नाम आ गया बस वहीं बात रुक गई, तो इसलिए वो धोखे में आ गए। लेकिन जैसे अल्लाह ने कहा अलम अनहकुमा अन तिलकुम अश्शजरा, क्या मैंने तुम्हें इस दरख्त से नहीं रोका था? क्या हुआ आदम, कैसे ये गलती हो गई? तो अब वो हीला बहाना तलाश करने के बजाय कि अल्लाह ताला उसने तेरे नाम की कसम खाई थी कि मैं तुम्हारा खैर खा हूँ, अल्लाह ताला ऐसा, अल्लाह ताला वैसा, नहीं, ये नहीं कहा। इसीलिए कहा जाता है उज़्रे गुनाह बदतर अस गुनाह, गुनाह के लिए कोई उज़्र तलाश करना ये गुनाह से भी बदतर चीज़ है जो हम लोगों में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। गुनाह के लिए उज़्र तलाश करना गुनाह से ज़्यादा बुरी चीज़ है और हम लोगों में ये बहुत पाई जाती है। कोई मसलन जमात छूट गई, किसी ने टोका, साहब आपकी जमात छूट गई, होना ये चाहिए हाँ वाकईतन हमसे गलती हुई है, कोताही हुई है, हमको ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन हम क्या कहते हैं वो साहब फलां काम में था और उसकी वजह से ऐसा हो गया, और साहब ये काम पड़ गया, सब कुछ सबको तो देखना पड़ता है, अल्लाह के हुकूक़ भी देखना होते हैं, बंदों के हुकूक़ भी, अब वो अदा करते करते छूट गया, यानी अपने उस गुनाह के लिए बहाना तलाश कर रहे हैं, ये उस गुनाह से बड़ी बात हुई और बुरी बात हुई। तो उन्होंने ये सब नहीं किया, सीधा अल्लाह ताला से क्या कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह गलती तो हो ही गई, इसमें कोई कोताही, इसमें कोई जो है गुंजाइश नहीं कि गलती हो गई, लेकिन अल्लाह अगर तूने हमें माफ़ न किया, हमें बख्शा नहीं, तो हम ज़रूर भी ज़रूर खसारा उठाने वालों में हो जाएंगे। और इस आजिज़ी से, इस तजर्रो से, इस आहुज़ारी से, इस दर्द से, इन आंसुओं से आदम व हव्वा ने ये बात कही, फ़तलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैह, दोनों आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से ऐसे कलिमात के साथ मिले, वही कलिमात थे रब्बना ज़लमना अनफुसना, और इस आजिज़ी और तजर्रो से, इस पशेमानी से मिले, फताबा अलैह, अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। तो ये लाजमी है कि आदमी फौरन अपनी गलती पर पशीमान हो, नादिम हो, आंसू बहाए, गिरियो जारी करे और कोई उज्र न तलाश करे उसके लिए। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली इसलिए कि बहुत ज़्यादा तौबे को कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। तो इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने अपने बंदों को तौबे की तलकीन की, या अय्युहल लदीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ लोगो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ पलटो, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो, तौबे का मतलब ये रुजू करना, अल्लाह की तरफ रुजू करो और खालिस सच्ची नियत से तौबा। नसूह असल कहते हैं जैसे वो लोग जो छत्ते से शहद निकालते हैं तो शहद में कुछ कचरा भी होता है, मोम भी होता है, कई चीज़ें होती हैं, तो उस शहद को मोम से, कचरे से और इसी तरह की और कोई चीज़ हो उससे खालिस करना, उसको पाक करना, ये नसह है, नसहतुल असला, मैंने शहद को मोम से और दीगर तमाम चीज़ों से खालिस कर दिया, पाक कर दिया। ऐसे ही तौबा को नसूह करना मतलब ये है कि अपने आप को इस तरह अल्लाह ताला के जनाब में पेश करो, उसकी बारगाह में पेश करो कि आइंदा कभी गुनाह करेंगे ही नहीं, गुनाहों से अपने आप को पाक करने की जतन और कोशिश करो, यह है तौबा नसूह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा,
असा रब्बुकुम अन युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम, यकीन है कि अल्लाह ताला इस तौबे नसूह के नतीजे में तुम्हारे गुनाहों को मिटा दे। असा रब्बुकुम अन युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम, तुम्हारे गुनाहों को मिटा दे। वह युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, और तुम्हें ऐसे बागात में दाखिल कर दे जिस दिन जिसके नीचे नहरें जारी होंगी। यौम ला युज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीन आमनू, उस दिन ये सब उस दिन होगा, गुनाह उस दिन मिटा दिए जाएंगे। तुम्हें उस दिन बागात में दाखिल कर देगा जिस दिन अल्लाह ताला नबी को और अहले ईमान को रुसवा नहीं करेगा। किस वजह से? इसी तौबे की वजह से उन्हें रुसवा नहीं करेगा, और उनके सामने रोशनी होगी। नूरहुम यसअ बैना अयदीहिम व बिअयमानिहिम, उनकी रोशनी उनके सामने, उनके आँख सामने और दाएं बाएं दौड़ रही होगी, और उसी की रोशनी में वो चल रहे होंगे। और अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की ज़बानी कहलवाया, फ़कुल तस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहू काना गफ्फारा। नूह अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैंने अपनी उम्मत से ये कहा कि ये सरकशी, ये ढिठाई, ये जाहिलानापन, ये जुल्म, ये गुनाहों से आलूदगी, ये अल्लाह की नाफरमानी तुम्हें ले डूबेगी, तुम कहीं के नहीं रह जाओगे। लिहाजा तुम्हारा वतीरा और तरीक़ा क्या हो? इस्तग़फिरू रब्बकुम, अपने रब के जनाब में मग़फ़िरत तलब करो, बख्शिश तलब करो। इन्नहू काना गफ्फारा, उसकी शान आली ये है कि वो बख्श देता है, उसकी शान आली ये है कि वो बख्श देता है, और बख्श ही नहीं देता, युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, वो तुम पर आसमान को बरसता हुआ छोड़ देगा, खूब मूसलाधार बारिश होगी और ज़मीन पर रहमतों का नुज़ूल होगा। वो युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन, और वो तुम्हारी मदद करेगा माल के ज़रिए और औलाद के ज़रिए, और तंदुरुस्त और सवाले औलाद के ज़रिए वो तुम्हारी मदद करेगा। वो यजअलकुम जन्नातिन व यजअलकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए बागात बना देगा और नहरें बना देगा। यही तुम्हारे रिज़्क़ के अहम मराजे और मसादिर हैं, और इनके ज़रिए से तुम रिज़्क़ पाओगे। मालकुम ला तरजून लिल्लाह वक़ारा, तुम अल्लाह तबारक व तआला से किसी इज़्ज़त व आबरू और वक़ार की उम्मीद क्यों नहीं रखते? और क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, वमन ताबा व अमल सालिहन फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, और जिसने तौबा कर ली, सच्ची तौबा कर ली, अपने दिल को गुनाह से, शिर्क से, कुफ्र से, निफाक से पाक कर लिया, अल्लाह के जनाब में अपने आप को पेश करके, और फिर नेक काम करने लगा, तौबा किया और तौबे के बाद फिर नेक काम करने लगा, फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, तो अल्लाह ताला की तरफ ऐसे लौट गया जैसा लौटने का हक है, उसने ऐसी तौबा कर ली जैसा तौबा करने का हक है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में बड़ी रहनुमाइयाँ फरमाई हैं कि आदमी जब तौबा करता है, आदमी जब गुनाह करता है, तो उसके दिल पर एक सियाह नुक्ता लग जाता है, और जब तौबा कर लेता है तो वो सियाह नुक्ता धो दिया जाता है, ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर कोई तौबा करता है, एक नुक्ता पड़ गया, फिर तौबा किया, फिर नुक्ता, आदमी गुनाह करता है, नुक्ता लग जाता है, फिर गुनाह किया, फिर नुक्ता लग गया, मुसलसल गुनाह करता चला जाता है, यहाँ तक कि उसका दिल सियाह हो जाता है। और इसी को कुरान पाक ने रैन से ताबीर किया है, जंग लग जाने से ताबीर किया। कुरान पाक ने कहा, कल्ला बलरान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, हरगिज़ नहीं, उनके दिलों पर जंग लग गया है उस चीज़ की वजह से जो वो सियाह करतूत करते रहे हैं, जो गलत काम करते रहे हैं। आप देखिए अल्लाह के हबीब और खलील, जिनके अगले पिछले तमाम गुनाह बख्श दिए गए थे, तमाम गुनाह बख्श दिए गए थे, इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना लियगफिर लक अल्लाह मा तकद्दम मिन ज़म्बिक व मा ताअख्खर व युतिम निअमतहु अलैक व यहदीक सिरातम मुस्तकीमा व यंसुरक अल्लाह नसरन अज़ीज़ा। हमने आपको फतेह मुबीन दी है, क्यों? लियगफिर लक अल्लाह मा तकद्दम मिन ज़म्बिक व मा ताअख्खर, ताकि अल्लाह ताला आपके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दे। आपके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए थे, लेकिन उसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल क्या था? देखिए, इन्नी ला अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मैं अक्सर में अतमर्रा, मैं अपने रब से एक एक दिन में 70 मरतबा से ज़्यादा इस्तग़फार करता हूँ, और बाज़ रिवायतों से क्या है, 100 मरतबा से ज़्यादा है। इस रिवायत में क्या है, 100 मरतबा, और दूसरी रिवायतों में अक्सर मिन 70 मर्रा, 70 मरतबा से ज़्यादा। वो जिनके अगले पिछले गुनाह बख्श दिए गए, वो जो अपने रब को मनाने के लिए ऐसी इबादत करते थे कि आपके
قدم مبارک میں ورم آ جاتا تھا، وہ جو اپنے رب کے خوف اور خشیت سے ایسا روتے تھے کہ جن کے سینے مبارک سے گڑ گڑاہٹ کی ایسی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی میں پانی پکنے کی، شوربہ اور کھانا پکنے کی آواز آتی ہے، ایسا وہ جو اپنے رب کو منانے کے لیے پہروں سجدے میں پڑے رہتے تھے، ایک ایک رکعت میں پوری پوری سورہ بقرہ پڑھ ڈالتے تھے، ان کا یہ حال کہ وہ اپنے رب کو منانے کے لیے ایک دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتے، ایک دن میں 70 مرتبہ توبہ کرتے، اور اپنی امت کو ابھارتے اس بات پر، لوگوں توبہ کرو، استغفار کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کی توبہ سے اتنی خوشی ملتی ہے، اتنی خوشی ملتی ہے جیسے کوئی شخص صحرا میں اس کی سواری گم ہو گئی ہو، اسی پر اس کا کھانا اور پینا ہو، اور اسی پر زیادہ راہ ہو اور سواری گم ہو جائے، اور پھر تلاشے بسیار کے بعد وہ مایوس ہو کر تھک کر کے لیٹ جائے، آنکھ لگ جائے، آنکھ کھلی اور پھر اچانک اس کی سواری اس کے سامنے ہے، اور مارے خوشی کے یہ کہہ دے اللہ تیری تعریف، یقیناً تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں، اپنے جذبات پر اس کو قابو نہیں رہا، کنٹرول نہیں رہا، مارے خوشی کے وہ کہہ گیا اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب، تو اللہ تعالیٰ تو دلوں کے حالات جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ بندے کے دل میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے، کیا ہم نے کبھی اس پر غور کیا؟ کیا اس بابرکت مہینے میں ہم نے ندامت کے آنسو بہائے؟ کیا ہم نے صلوات خمسہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر اپنے رب سے رجوع کیا؟ انفرادی طور پہ کوئی بھی اپنے رب سے صلوات خمسہ کے بعد رجوع کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ درست ہے، بات جہاں ہے وہ یہاں ہے کہ اجتماعی طور پہ جہاں بات ہوتی ہے اللہم آمین والحمدللہ رب العالمین، اس کے درمیان والی بات کہ اللہم آمین کہہ کر پھر اجتماعی، پھر وہ کچھ نہیں بولتے، امام صاحب دعا کرتے اللہم آمین اللہم آمین، بات وہاں ہے، کیونکہ جب امام نے سلام پھیر دیا نماز مکمل ہو گئی، اب کچھ نہیں، لیکن فرض صلوات کے بعد قبولیت کے اوقات میں سے وہ وقت ہے کہ دعا مانگے، تو آدمی کو اپنے طور پر دعا مانگنا چاہیے، کبھی فرض کے بعد، کبھی سنتوں کے بعد، کبھی آدمی باجماعت یعنی جماعت سے پہلے آ گیا تو اذان اور اقامت کے درمیان اپنے رب کے سامنے ہاتھ اٹھا دے، اپنے غلطیوں کی معافی مانگے، روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، عاجزی کرتے ہوئے، رونا نہ آئے تو صورت رونی جیسی بنا لے، آواز رونے جیسا بنا لے، آہوزاری کرے، اللہ کو یہ مطلوب ہے، کیا ہم نے اس انداز میں کبھی اپنے آپ کو اپنے رب کے سامنے پیش کیا؟ بس ہم نے مولانا سے یہ سن لیا، حضرت سے سن لیا کہ صاحب وہ دعا مانگنا بدعت ہے، اور حضرت کی بھی یہ غلطی ہے کہ ان حضرت نے اس کی تفصیل نہیں کی، ان حضرت نے اس کی تفصیل نہیں کی، بس یہ کہہ دیا فرض نماز کے بعد دعا مانگنا بدعت ہے، ان کو اس کی تفصیل کرنی چاہیے، آج اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اپنی جماعت روحانیت سے پیدل ہوتی جا رہی ہے، ہمارے یہاں اللہ سے رونے اور عاجزی کا مزاج ختم ہوتا جا رہا ہے، کئی لوگ ایسے ملیں گے، رمضان المبارک کا یہ آج 13واں روزہ ہے، کئی ایسے لوگ ملیں گے اس 13 روز میں ایک مرتبہ بھی ہاتھ اٹھانے کی توفیق نہیں ہوئی، با جماعت نماز کے لیے آتے ہیں، سنت پڑھ لیتے ہیں، سنت پڑھ لیا فوراً نکل گئے، اور کئی لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ انہوں نے عصر کی نماز پڑھی، امام نے سلام پھیرا کہ وہ بھاگنے دو ان کو، سلام پھیرنے کے بعد شاید وہ مسنون اذکار جو ہیں وہ بھی نہیں پڑھ پاتے، اس سے پہلے بھاگتے ہیں، ٹھیک ہے کاروبار ہے اس میں کوئی شبہ نہیں، لیکن 1 سے 2 منٹ 3 منٹ رکیے کہ پیچھے والا سلام پھیر لے، کئی دفعہ ہوتا ہے ادھر ادھر گھومتے رہتے ہیں کہ کسی طرح سے نکل جاؤں، میرے بھائیوں کاروبار میں وسعت، ترقی اور برکت دینے والی ذات اللہ کی ہے، آپ کی تگ و دو کا کچھ نہیں ہے، ایک آدمی صبح سے شام تک بیٹھا رہتا ہے کوئی کاروبار نہیں ہوتا، ایک آدمی آیا 1 گھنٹے کے لیے آیا اور اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا جہان کی دولت دے دی، سب اللہ کی اختیار میں ہے، لیکن یہ ہماری بے صبری ہوتی ہے، میں کئی مرتبہ دیکھتا ہوں اور مجھے کڑھن ہوتی ہے، بعض دوستوں سے کہتا بھی ہوں کہ دیکھیے اتنی فرصت نہیں ان کو کہ 2 منٹ رک جائیں، پیچھے والا سلام پھیر لے آرام سے جائیں، اس درمیان وہ ذکر و اذکار کر لیں، تو ہمارے یہاں یہ خامی ہے، دھیرے دھیرے
रूहानियत से हम दूर होते जा रहे हैं, हमारा ताल्लुक अल्लाह ताला से टूटता जा रहा है, बस एक जिम्मेदारी है वो अदा किए जा रहे हैं, फर्ज है वो अदा कर लिया बस, उससे आगे हमने नहीं मांगा। यही हाल हमारी ख्वातीन का है कि वो जमात में इस अंदाज में नहीं खड़ी होती जैसे मर्द पैर से पैर मिला के खड़ा होता है, इस अंदाज में नहीं खड़ी होती। उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि अपने सफ़ों की इस्लाह करें, सफ़ें जितनी दुरुस्त होंगी नमाज उतनी ही मुकम्मल होगी, कामिल होगी, ये खामी होती है। तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम तौबा इस्तिग़फ़ार करें। ये रमज़ान मुबारक का महीना शहरुत तौबा वल गुफरान है, तौबा और मगफ़रत का महीना है, और अल्लाह तबारक व ताला यूँ तो साल के तमाम दिनों में लेकिन रमज़ान मुबारक में खुसूसियत से समाए दुनिया पर आता है और ऐलान होता है कोई जो तौबा करे अल्लाह से, है कोई जो मगफ़रत तलब करे और अल्लाह ताला उसको बख्श दे। और ग़लती किससे नहीं होती, ये देखिए सहाबे किराम में एक शख्सियत है माइद बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हों की ग़लती सरजद हो गई। कैसे नेक लोग थे कोई नहीं जानता था, उस गलती को कोई नहीं जानता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर के बयान करता और माइज़ की गिरफ्त होती। लेकिन अल्लाह का खौफ, उसकी खशियत, अल्लाह के बारगाह में नदामत ने उन्हें खुद ही बारगाह रिसालत में पहुंचा दिया और उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ किया, और बार बार एतराफ़ किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए रजम की सज़ा मुकर्रर कर दी और उन्हें रजम किया गया। और उसी में जब उन्हें रजम किया गया तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने एक बड़ी इसी हड्डी ले और उससे उठा के मारा, जब तो उनके खून का फव्वारा इनके चेहरे पर पड़ गया, कोई नाजेबा कलिमा कह दिया। रसूलुल्लाह सल्लम को जब खबर लगी तो आपने फरमाया तुम्हें पता है माइज़ ने ऐसी तौबा की है कि अगर उस तौबे को एक कौम पर तकसीम कर दिए, मुतलक आपने कौम लफ्ज़ इस्तेमाल किया, छोटी भी बड़ी भी कौम पर अगर तकसीम कर दिया जाए तो सबके लिए काफ़ी है। ऐसे गामिदिया ने जो तौबा की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गामिदिया ने ऐसी तौबा की है कि अगर मदीना के 70 लोगों पर वो तौबा तकसीम कर दिया जाए तो वो तौबा सबके लिए काफ़ी हो जाए। बनी इसराइल के उस आदमी ने, कातिल ने, जिसने इस कत्ल की सेंचुरी मार दी थी लेकिन उसके दिल में गुनाह से बचने का जज्बा आ गया, उसको लगा कि मुझसे गलती हो गई है, उसको एहसास और शऊर हुआ और तौबे की इस तड़प ने उसको नेक बस्ती की तरफ जाने पर उकसाया और उभारा, और वो जा ही रहा था कि रास्ते में इंतकाल हो गया। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके इस जज्बे की कदर की। 100 आदमियों का कातिल है लेकिन तौबे की तड़प, इस जज्बे की अल्लाह ने कदर की और उसको माफ़ कर दिया। क्या मेरे भाइयों और दोस्तों ये चीज़ें हमारे और आपकी इबरत के लिए काफ़ी नहीं है? क्या ये चीज़ें हमें ये नहीं बताती कि हम गुनाहों पे गुनाह कर रहे हैं, खताओं पे खता कर रहे हैं, सियाकारी पर सियाकारी कर रहे हैं, जुल्म पर जुल्म कर रहे हैं, और उसके बावजूद हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने दस्ते सवाल दराज नहीं करते, उसके सामने आंसू नहीं बहाते, उसके सामने आजजी नहीं करते, उसके सामने अपनी कोताही का एतराफ़ नहीं करते, उसके सामने उसकी रुबूबियत का इकरार और एतराफ़ करते हुए अपनी बंदगी की कमी और कसूर का एतराफ़ नहीं करते? क्या होगा? कौन हम में से ऐसा है जिसने गुनाह न किया हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अख्ता आदम फाख्ता ज़ुर्रियतु, आदम अलैहिस्सलाम से गलती और चूक हो गई, उनकी ज़ुर्रियत भी चूक कर रही है। वो खैरुल खताइना तवाबुन कहा गया। कौन है हम में से ऐसा, चाहे वो हजरत हूँ, चाहे वो आलिम हूँ, अल्लामा हूँ, अमाम हो, खवास हो, अच्छे हूँ, बुरे हूँ, बूढ़े हूँ, बच्चे हूँ, जवान हूँ, मर्द हूँ, औरतें हूँ, सारे के सारे खताकार हैं। लेकिन अच्छा खताकार वो है जो फौरन अपने रब की तरफ रुजू करता है और पलटता है और आजजी और तजर्रो करता है और अल्लाह ताला से रोता और गिड़गिड़ाता है। सहाबे किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन कैसे तौबा करते थे, अपने आप को अल्लाह के सामने पेश करते और कहते अल्लाह क्या होगा। अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते काश कि मैं मिट्टी होता, काश कि मैं परिंदा होता और मुझसे कोई हिसाब किताब ना होता। वो जो अफजल बशर हैं बादल अम्बिया, अम्बिया के बाद सबसे अफजल इंसान, वो ये कहा करते थे। और उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो जिनके खौफ से शैतान भी भागता था और जिनके लिए कुरान पाक ने शहादत दी कि ये वो शख्स है जो नूर लेकर लोगों के दरमियान चलता है,
जबकि पहले कुफ्र में था, अल्लाह ने ईमान से नवाजा, नूर लेकर, ईमान की रोशनी लेकर लोगों में चलता है। लेकिन जब उनका आखिरी वक्त आया और लोग उन्हें बशारत देने लगे कि आप कदीमुल इस्लाम हैं और आपने रसूलुल्लाह सल्लम का साथ दिया है और आपने भरपूर खिदमत की है, आपने इस्लाम को नाफिज किया है, रोने लगे, कहने लगे मेरे लिए यही काफ़ी है कि अल्लाह ताला मुझको बराबर सराबर छोड़ दे, ना मुझ पर कुछ हो ना मेरे लिए कुछ हो। हम और आप कहाँ खड़े हैं? ताबईन और तबे ताबईन, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, हसन बसरी और इस तरह के लोग रात की तारीकी में अपने आप को पकड़ते और कहते अल्लाह ये दाढ़ियाँ सफ़ेद हो गईं, अगर लोगों के सामने इन सफ़ेद दाढ़ियों को सज़ा दी गई और गुनाह जो हुए हैं इन गुनाहों पर पकड़ा गया तो कैसी रुसवाई और पशीमानी होगी। अल्लाह इन सफ़ेद दाढ़ियों की लाज रख ले। आजजी और तजर्रो करते हम और आप, मेरे भाइयों और दोस्तों कहाँ खड़े हैं? क्या हो गया है हमें? हमारे दिल क्यों इतने सख्त हो गए हैं कि हम अल्लाह तबारक व तआला से इस्तिग़फ़ार नहीं करते, रुजू नहीं करते? अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीन ला यदउना मा अल्लाह इलाहन आखर, अल्लाह के नेक बंदे वो हैं जो अल्लाह के साथ किसी को पुकारते नहीं। वला यक्तुलून नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, और वो उस नफ्स को कत्ल नहीं करते जिसे अल्लाह ने मुहतरम करार दिया है। वला यज़नून, और बदकारी नहीं करते। उमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा आसामा, जो इस तरह के गुनाह के काम करेगा वो गुनाहों में डाल दिया जाएगा। युज़ाफ़ लहुल अज़ाब, अज़ाब को दो चंद कर दिया जाएगा उसके लिए। वयख़लुद फ़ीही मुहाना, और ज़लील और रुस्वा करके वो डाल दिया जाएगा। आगे क्या फरमाया? इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन, सिवाय उसके कि जिसने तौबा कर ली और ईमान लाया और अमल सालेह का एहतमाम करता रहा। फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, ये बशारत है हमारे और आपके लिए कि जिसने तौबा कर ली, सच्ची तौबा कर ली और ईमान ले आया और अमल सालेह का एहतमाम किया, फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, ये वो खुशनसीब लोग हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इनके गुनाहों को नेकियों से बदल देगा। फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, अल्लाह ताला उनके गुनाहों को नेकियों से बदल देगा। और आगे क्या फरमाया? वमन ताबा व अमल सालिहन फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, जिसने तौबा की और नेक काम किए तो गोया उसने अल्लाह की तरफ कमा हक़्क़हु रुजू किया। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, रमज़ान मुबारक के इन बाबरकत दिनों से खूब से खूबतर फ़ायदा उठाइए और एक एक गुनाह याद करके अल्लाह से रोइए। रात की तारीकी में रोइए, दिल के उजाले में रोइए, तन्हाई में रोइए, मजलिस में हूँ वहाँ रोइए, अल्लाह से रुजू करिए और हर वक्त ये याद रहे कि हम अल्लाह की निगाह में हैं। हम जाते हैं दुकानों पर, वहाँ लिखा रहता है याद रहे कि आप कैमरे की नज़र में हैं, छोटी सी दुकान है, याद रहे कि आप कैमरे की नज़र में हैं, यानी कोई ओछी और गिरी हुई हरकत ना करें। जबकि अल्लाह ताला उसका इल्म, उसकी कुदरत, उसका इहाता, उसका गलबा पूरी कायनात पर है, हम अल्लाह की निगाह में हैं, ये याद रहे। अगर आदमी के सामने ये मामला हो तो आदमी कभी कोई गलती नहीं कर सकता, यकीनन फिर आदमी अपने रब को मनाने की कोशिश करेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको कसरत से तौबो इस्तिग़फ़ार की तौफीक अता फरमाए। तौबे के जो शुरूत व आदाब हैं, उन शुरूत व आदाब के साथ हमें तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला ने तायबीन के लिए जो अजर व सवाब रखा है, उस अजर व सवाब से हमें नवाजे। तायबीन के लिए जो मकाम बुलंद रखा है, मुस्तग़फ़िरीन के लिए जो बुलंद दर्जात रखे हैं, अल्लाह ताला उन बुलंद दर्जात से हमें भी नवाजे। हमें गुनाहों से ऐसे पाक साफ़ कर दे जैसे कि हम अभी माँ के पेट से पैदा हुए हैं। अल्लाह ताला हमें गुनाहों से बचा ले, हमारे दिलों को पाक साफ कर दे, हमारे आज़ा व जवारे को अपना फरमाबरदार बना ले। जब तक दुनिया में ज़िंदा रखे, ईमान व तौहीद पर ज़िंदा रखे, और जब हमारा ख़ात्मा हो, ईमान व तौहीद पर हमारा ख़ात्मा हो। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।